तो स्वागत है आज एक नए वीडियो पे। और दोस्तों ये आज सोनी का वूफर लेकर आए हैं, देख सकते हैं साउंड सिस्टम, जो कि ये सोनी का ओरिजिनल है। आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, ये बिल्कुल ओरिजिनल है, ईडी वाला नहीं है। देख सकते इसका चाल ढंग, इसका रंग से भी आप लोग डिज़ाइन से भी पहचान सकते हैं कि ये ओरिजिनल है बिल्कुल। और इसका किट दिखाते हैं, देख लीजिए पूरा ओरिजिनल है। इसका बैटरी देख लीजिए, इस टाइप का चार बैटरी है इसमें। और इसका किट दिखाते हैं अभी आप लोगों को, जो कि पूरा गिर जाने से शॉर्ट हो चुका है पूरा बोर्ड। और अब तो आप लोग जान ही सकते हैं, देखिए बिल्कुल ओरिजिनल है, ये डी वाला नहीं है। देखिए सारा सेक्शन बना हुआ है, देखिए ये ओरिजिनल है बिल्कुल। और इसमें शॉर्टिंग का प्रॉब्लम है, जो कि चलिए दिखाते हैं आप लोगों को कैसे इसको फाइंड किया जाता है। अभी शॉर्ट है फिलहाल, चलिए दिखाते हैं आपको। दोस्तों इसको हम चेक करते हैं अभी, और चेक करके दिखाते हैं शॉर्टिंग। तो चलिए अभी आप लोग बने रहिए, किस तरह से इसको फाइंड करते हैं वो देखते जाइए। और देख सकते हैं बैटरी का ये पॉइंट, ये साइड का पॉइंट ग्राउंड है, 2 पिन 3 पिन। तो ग्राउंड में इसको रखते हैं, रेड प्रोब को रखते हैं ग्राउंड पे। उसके बाद चेक करते हैं कि कहाँ पर हमारा शॉर्ट है। दोस्तों जितना डायोड और बड़ा बड़ा कैपेसिटर है उस सबको हम चेक करते हैं पहले। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। कैपेसिटर और डायोड सबको और कॉइल सबको ज़्यादातर कॉइल सब उड़ता है, और कैपेसिटर बड़ा वाला। तो चलिए ये सब बड़ा बड़ा कैपेसिटर सबको चेक करते हैं। ये भी। और अब ये साइड का आते हैं, ये सभी सही लग रहा है। एक बड़ा कॉइल यहाँ लगा हुआ है, चलिए इस कॉइल को चेक करते हैं। क्योंकि दोनों तरफ से ही रीड आ रहा है, दोनों तरफ से नहीं आना चाहिए था। जब अभी हम यहाँ चार्जिंग लगाएंगे, इस पर भी हम चार्जिंग लगाते हैं। कोई लाइट वगैरह नहीं है, और शॉर्ट यही है। तो चलिए आप लोगों को लाइट दिखाते हैं अभी। अभी देखिए कॉइल यहाँ है, हम इसको निकालेंगे और लाइट जलेगा। चलिए दिखाते हैं, कन्फर्म शॉर्ट यही है। इसको निकालें, चलिए एक बार बैटरी लगा लेते हैं, शायद उससे आ जाए। दोस्तों ये फाइनल अभी चार्जिंग लेने लगा, और ऑन भी हो चुका है। और चलिए देखिए यहाँ लाइट जल रहा है। और चलिए अभी इसको पूरा टोटल फिट करके आप लोगों को दिखाते हैं, और बजा के दिखाते हैं। इस बोर्ड के साथ एक ये हुआ, क्योंकि ये इसका आईसी जो है ये वाला गर्म हो जा रहा है, यानी कि ये ख़राब है। अब ये आईसी मिलना पॉसिबल तो है ही नहीं। तो देखते हैं, अगर ये वाला पैनल यार, ये है ब्लूटूथ और ब्लूटूथ वाईफाई सब यही है, ब्लूटूथ से कनेक्ट इसी से होगा। तो यही जब ख़राब है तो अब क्या किया जाए। ये सिर्फ ऑक्स से बच सकता है, और यहाँ इसका ऑक्स है, ये देखिए। अगर ऑक्स से बजाना चाहे तो बच सकता है, और चिप से, यही दो से बच सकता है। तो चलिए आज के जानकारी के लिए बस इतना ही था। चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो पे। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो को एक लाइक करके जाइएगा। चलिए, जय हिंद,